तो जैसे कि आपने देखा पिछले व्लॉग में हमारा स्वागत हुआ डोनाल्ड ट्रंप से यहाँ के पेट्रोल पंप पे। एनीवेज पार्ट ऑफ दिस ग्रैंड कैनियन डे ट्रिप रास्ते में हम रुके हूवर डैम पे जो वन ऑफ द वर्ल्ड्स बिगेस्ट डैम रहा है। बट आई डोंट नो व्हाई मैंने इतने सारे डैम्स देखे अपने लाइफ में, बट आई वाज सुपर एक्साइटेड टू सी दिस स्पेसिफिक वन प्योरली बिकॉज ऑफ द हाइट इट वाज फ्रॉम द एक्चुअल ग्राउंड। सो द कूल थिंग अबाउट दिस लोकेशन इज कि यहाँ पे इन लोगों ने एक वॉक वे बना रखा है, उसके बाजू में ही हाईवे चल रहा है। बट एनीवेज मैं कंटिन्यू करते रहा चलना आगे तक और लेफ्ट में मैंने देखा तो इतनी बड़ी ड्रॉप थी, आप मानोगे नहीं मेरा फोन पकड़ने में मेरे को डर लग रहा था। पर उसके बाद हम गए किसी नाइस से लुकआउट पर जहाँ पे ये सारा पानी इकट्ठा हो रहा होता है। बट समहाउ आफ्टर 2 आवर ड्राइव बैक होम हमें बस ने एक्चुअली उतारा ट्रेजर आइलैंड होटल की पार्किंग लॉट में। सो दिस होल डे ट्रिप वेंट फॉर लाइक 13 आवर्स एंड आई वाज प्रीटी एग्जॉस्टेड बाय देन। थोड़ा बहुत मैंने इस ट्रिप पे घूमा। Eventually by the end of it I was spent and I had some Panda Express, the best Chinese food I've had in the US। उसके बाद मेरे को मिली अपनी फॉर्च्यून कुकी जिसमें बहुत कुछ बढ़िया ही लिखा हुआ था। दिस वाज आल्सो माय लास्ट नाइट इन वेगस, सो मैंने इस ट्रिप को एंजॉय किया, वापस अपने होटल रूम में गया और सिंपली क्रैश किया। फॉलो फॉर